तो भाई ये देखो ट्रक कैसे भाई पलट गया भाई साहब, क्या खतरनाक पलटा है यार। देखो सामने दिख गई गन्ना और शिवा भाई अपना गन्ना तोड़ के लाया। तो अभी शाहजहाँपुर आ गए, यहाँ से अपने को सीतापुर जाना है, शायद सीताईपुर, और वहाँ से उन्नाव होते हुए कानपुर एंटर करना है। जुकाम हो गया भाई मेरे को काफ़ी ज़्यादा। तो भाई लोग अभी हम लोग यहाँ पे रेस्ट करने के लिए रुके थे, क्योंकि को सामने दिख गई गन्ना और शिवा भाई अपना गन्ना तोड़ के लाया। लखीमपुर खेरी बॉर्डर के जलालपुर गोपी गांव में, जिला हरदोई में हम लोग हैं। और दादू आ गए तो बोले कि ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, और खाने पीने चीज़ है, कोई कुछ नहीं कहेगा। तो अपना भाई शिवा लेके आया गन्ना, और हम लोग भी चूते हैं यहाँ पे गन्ना, देख सकते हो आप लोग, ये है। और अंकल अपने शिवा भाई देख रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा हम लोग बाइक चला चला के नींद टाइप की आ रही थी, तो ये कि थोड़ा रुका जाए और गन्ने का स्वाद लिया जाए। मस्त गन्ना है भाई, मस्त है। पेट में हुआ। सो भाई ये देखो ट्रक कैसे भाई पलट गया भाई साहब, क्या खतरनाक पलटा है यार। ये देख सकते हो भाई, इसमें कुछ लदा भी है, चोकर वोकर लदा है। 3 आदमी मर गए। 3 आदमी मर गए बोल रहे हैं यहाँ पे। आगे बैठे थे वो तीनों खत्म हो गए, ऑन द स्पॉट उनकी डेथ हो गई। हेलो गाइस, आप देख सकते होंगे हमारे अंकल जी कितने ही ज़्यादा गंदे हो चुके हैं, और देख सकते होंगे कि उनका कलर ही नहीं दिख रहा है कि वो किस कलर में है। और देख सकते होंगे हमारी बाइक भी कितनी गंदी हो चुकी है। और ये देख लो मोनू खड़ा है, इट्स माय राइडर। और इसको हमें लगता है बुखार टाइप आ गया। तो मैं 1200 किलोमीटर दूर से 3 लोग बाइक में बैठकर 3 लोग आ रहे हैं 1200 किलोमीटर दूर से, केदारनाथ, तुंगनाथ, रुद्रनाथ, हरिद्वार, ऋषिकेश, ऐसे होते हुए अब हम लोग अभी भी कानपुर से 90 किलोमीटर दूरी पर हैं। और हालत चेक कर सकते हैं और टाइम देख सकते हैं आप। हम लोग पिछले 2 दिनों से लगातार चल रहे हैं, अभी भी घर पहुँचे नहीं हैं। आई होप कि आज शाम तक हम लोग पहुँच जाएंगे। आप देख सकते होंगे ये इसको बुखार आ चुका है, और ज़्यादा बुखार आ रहा है, इसकी हालत गंभीर हो चुकी है, और इसीलिए मुझे गाड़ी चलानी पड़ रही है इसकी जगह। और अब यहीं पर हम समाप्त करते हैं।